So today we are going to start with the part A of our syllabus, which is microeconomics. So the first chapter of introduction we are going to start with. Let me briefly tell you about the learning outcomes of this chapter. But after this chapter, you will be able to know about the meaning of the science of economics, then the various branches of economics, micro and macroeconomics. You'll also know about the concept of economy, concept of economic problem, why do economic problem arise, and what are the central problems of the economy, right? This is the first part of the chapter. In the second part, though CBSE had deleted that part in the previous session, it consisted of opportunity cost, the concept of production possibility curve, and studying of the various economic problems with the concept of production possibility curve. So let's see whether we will be covering this or not. But now starting with the first part, which is the meaning of economics. Bete, though we have already discussed this term in detail when we started with the introductory chapter of statistics, okay? But still I am explaining it here again. You know, all of us are human beings. All of us have wants, and our wants are unlimited. This is the main characteristics of human wants, that human wants are unlimited. As soon as one want is satisfied, another crops up, right? How do we satisfy our needs, our wants? With the help of things which are called as resources. Now, the main thing about the resources is that these resources are limited. Just like human wants characteristic is that they are unlimited, resources characteristic is that these are limited in supply. Human wants unlimited hai, lekin jin resources se humne human wants ko satisfy karna hai, wo limited hai. Na sirf wo limited hai, they can be put to different uses. So when you have, you know, variety of wants to be satisfied, and you can satisfy it with only limited resources, and this resource can be used not only to satisfy this want, it can be used to satisfy this want as well. So it is clear cut that you cannot satisfy all these wants with these limited resources. So you have to make a choice. आपको चॉइस, पहली बात, एक तो लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, रिसोर्सेज लिमिटेड हैं, दूसरी बात, दे कैन बी पुट टू डिफरेंट यूजेस. बेटे अगर तो रिसोर्स का स्पेसिफिक यूज होता, ठीक है, ये एक लैंड है, लैंड के ऊपर सिर्फ एग्रीकल्चर हो सकती है और वो भी वीट की, ठीक है, तो आपके लिए कोई प्रॉब्लम ही नहीं है. लैंड के ऊपर हो ही खेती बाड़ी सकती है, वो भी वीट की, तो खेती बाड़ी ही करनी पड़ेगी. No problem is there. You don't need to decide, right? From to which use we should put our land to. आपको decide करने की जरूरत है ही नहीं, ठीक है? लेकिन ऐसा नहीं है. Reality में resources can be put to different uses. For example, land. Land can be used for agriculture. और agriculture में भी it can be put to variety of crops. Land can be put to forming, to making houses, making hospitals, schools, colleges, parks, residences. So because the resources are limited and because they have alternative uses, we have to make a choice. Hum in resources ko kaise allocate kare, theek hai, अपनी वॉन्ट्स में. अगर हम आंख बंद करके पिक कर लें, चलो जी ए रिसोर्स आया, हमारे पास रिसोर्स ए है, अब हमें यह देखना है इसको इतनी सारी वॉन्ट्स हैं, 1 to 100 के बीच में रेंज करती हैं, तो ए से कौन सी वॉन्ट सेटिस्फाई करें. हमने क्या किया,
हमने वो स्लिप्स बना ली, उनको शफल किया, उठा लिया. वांट नंबर 88 विल बी सेटिस्फाइड विद ए. इज इट अ राइट वे टू एलोकेट अवर रिसोर्सेज? नो, बिकॉज रिसोर्सेज आर ऑलरेडी स्केयर्स. सो इट इज मस्ट टू यूटिलाइज देम इन अ रैशनल मैनर. सो हु विल टीच अस हाउ टू एलोकेट अवर रिसोर्सेज? द साइंस ऑफ इकोनॉमिक्स. सो वॉट इज इकोनॉमिक्स? बेसिकली इट इज अ सोशल साइंस. Why it is not considered as science but a social science? Because it deals with the behavior of society. So it is a social science of human behavior which aims at allocation of scarce resources in a way that consumers' satisfaction is maximized, producers' profits are maximized, and society's वेलफेयर इज मैक्सिमाइज्ड. ठीक है, जो इकोनॉमिक्स है वो एक सोशल साइंस है, ह्यूमन बिहेवियर की साइंस है, जिसकी एम क्या है, ये स्टडी करती है कि रिसोर्सेज को, जो लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, उनको किस तरह से एलोकेट किया जाए ताकि कल को हमें ऐसा ना लगे कि हमने रिसोर्सेज की एलोकेशन में जस्टिस नहीं किया. वी शुड एम एट ऑप्टिमम एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज. हु टीचेस अस ऑप्टिमम एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज? द साइंस ऑफ इकोनॉमिक्स. ठीक है, ऑप्टिमल एलोकेशन कैसे पता चलेगी? जितने भी हमारे इकोनॉमिक यूनिट्स हैं, अगर वो सेटिस्फाइड है इस एलोकेशन से, तो इसका मतलब हमारे रिसोर्सेज ऑप्टिमली एलोकेट हुए हैं. सो हियर आई एम टेकिंग द एग्जांपल ऑफ कंज्यूमर, वन इकोनॉमिक यूनिट. कंज्यूमर ऑलवेज एम्स एट मैक्सिमाइजिंग हिज सेटिस्फेक्शन. ऑल ऑफ अस आर कंज्यूमर्स बेटे. हर एक कोई पर्सन कंज्यूमर होता है क्योंकि हम गुड्स एंड सर्विसेज कंज्यूम करते हैं. तो आप नहीं चाहते कि आपको अपनी लिमिटेड इनकम से इस तरह से आप उसको यूज करो ताकि आपको ये सेटिस्फेक्शन मैक्सिमम मिले. चाहते हो ना? ऑल ऑफ यू नीड दिस, वांट दिस. सो हु विल टीच अस हाउ टू यू नो डिस्ट्रीब्यूट अवर इनकम इन डिफरेंट गुड्स इन अ वे दैट वी फील दैट अवर सेटिस्फेक्शन हैज बीन मैक्सिमाइज्ड? इकोनॉमिक्स. देन प्रोड्यूसर्स, आप जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज कंज्यूम करें, राइट नाउ यू आर कंज्यूमिंग जूम. ठीक है, तो जूम जिसने बनाया वो एक प्रोड्यूसर है. उसने जूम को बनाने में अपने रिसोर्सेज का इस्तेमाल किया, लैंड का, कैपिटल का, लेबर का, अपनी मेंटल एबिलिटीज का, टाइम का, ये सारे रिसोर्सेज का उसने इस्तेमाल किया. व्हाट वुड बी हिज यू नो ऑब्जेक्टिव? हाउ ही वुड नीड टू यूज और एलोकेट सच रिसोर्सेज? ही वुड बी एमिंग एट एलोकेटिंग द रिसोर्सेज इन अ वे दैट ही कैन मैक्सिमाइज हिज प्रॉफिट. सिमिलरली सोसाइटी को भी इग्नोर नहीं करना. रिसोर्सेज जो है वो सोसाइटी के हैं, तो सोसाइटी को ऐसा लगे कि रिसोर्सेज लगे नहीं, सोसाइटी के लिए हमने ये कोशिश करनी है कि हम रिसोर्सेज को इस तरह से एलोकेट करें कि सोसाइटी का वेलफेयर जो है वो मैक्सिमाइज्ड हुआ है. ठीक है, सो यू कैन राइट इट डाउन बेटे, द कॉन्सेप्ट ऑफ इकोनॉमिक्स. I'm giving you a minute to write it down. I'm repeating side by side. Economics is a social science of human behavior which aims at allocation of scarce resources in such a way that resources are optimally utilized, that is, consumers' satisfaction is maximized, producers' profits
are maximized and society's welfare is maximized. सो बेटे क्या है इकोनॉमिक्स? इकोनॉमिक्स जो है वो जो हमारा चॉइस मेकिंग इकोनॉमिक बिहेवियर है उसको एनालाइज करती है, ठीक है? सो नेक्स्ट, ब्रांचेस ऑफ इकोनॉमिक्स. सो फार वी हैव डिस्कस द मीनिंग ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स एंड मैक्रो इकोनॉमिक्स. सो इन ब्रीफ आई एम टेलिंग यू अगेन, माइक्रो डिराइव फ्रॉम द ग्रीक वर्ड माइक्रोस मीनिंग स्मॉल, आई इन माइक्रो स्टैंड्स फॉर इंडिविजुअल. सो माइक्रो इकोनॉमिक्स डील्स विद द इकोनॉमिक बिहेवियर ऑफ इंडिविजुअल यूनिट्स. फॉर एग्जाम्पल, अ कंज्यूमर, अ प्रोड्यूसर, अ फर्म और इवन स्मॉल ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स लाइक इंडस्ट्री. मैक्रो इकोनॉमिक्स विच इज डिराइव फ्रॉम अ ग्रीक वर्ड namely macros meaning large. So macro mein word a aa raha hai, a stands for aggregates. So macroeconomics is the study of aggregates of the economy. Aggregates ka meaning maine bata diya bete. Agar ek individual student ki baat kare to wo individual hai, ek student ki baat kare wo individual ki study hai, puri class ki baat kare to wo aggregates ki baat hoti hai, theek hai? So it is the study of aggregates, also called as aggregative economy. So I've explained the scope of micro as well as macroeconomics. Now we'll come to the difference between micro and macroeconomics. ठीक है बेटे, अब आप क्लास टेंथ में नहीं है, क्लास इलेवेंथ में है, तो यहाँ पर जब भी आपने डिफरेंस करना है, टेंथ तक आप टी फॉर्म में डिफरेंस करते आए हैं. Now there is a little bit of change. We will be adding one more column. ठीक है, अब हमें बताना पड़ेगा जो हम डिफरेंस क्रिएट कर रहे हैं वो किस बेसिस पे कर रहे हैं. सो यू नाउ विल बी मेकिंग थ्री कॉलम्स, फर्स्ट वन बीइंग नैरो, ठीक है, सेकेंड माइक्रो इकोनॉमिक्स इसको ब्रॉड कर दो, ये मार्जिन में बना दो बेसिस, बाकी पेज को टू पार्ट्स में डिवाइड कर दो. माइक्रो इकोनॉमिक्स, मैक्रो इकोनॉमिक्स, ठीक है, ये हमारा हो गया डिफरेंस. तो हम डिफरेंट बेसिस पर, कैन यू डिफरेंशिएट? आई हैव एक्सप्लेन द मीनिंग ऑफ माइक्रो एज वेल एज मैक्रो. कैन एनीवन ऑफ यू डिफरेंशिएट माइक्रो एंड मैक्रो ऑन एनी वन बेसिस? यस हिमांशु, एक्सक्यूज मी मैम, मैं माइक्रो इकोनॉमिक्स, माइक्रो इकोनॉमिक्स इज द थ्योरी ऑफ डिमांड एंड प्रोडक्शन, वेयर एज द माइक्रो इकोनॉमिक्स इज द थ्योरी ऑफ इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट. ओके, नाइस. एनीवन एल्स? माइक्रो इकोनॉमिक्स डील्स विद द इंडिविजुअल्स एंड माइक्रो इकोनॉमिक्स डील्स विद द एग्रीगेट ऑफ फैक्ट्स. नॉट एग्रीगेट ऑफ फैक्ट्स, एग्रीगेट्स ऑफ द इकोनॉमी. ठीक है, गुड, ओके. सो गुड एफर्ट बेटे. सो सबसे पहले जब हमने डिफरेंस क्रिएट करना है किसी भी दो कंसेप्ट्स में, तो आप मीनिंग लिख सकते हो. तो माइक्रो इकोनॉमिक्स इज द स्टडी ऑफ इंडिविजुअल इकोनॉमिक बिहेवियर ऑफ इंडिविजुअल्स ऑफ द इकोनॉमी. राइट डाउन, माइक्रो इकोनॉमिक्स is the study of individual economic units, study of individual economic units, whereas bete macroeconomics it is the study of economy as a whole and its aggregates and its
aggregates. Okay, second difference, scope. Microeconomics is primarily concerned with the determination of relative prices of goods. ये हमने डिस्कस किया है स्कोप में. माइक्रो इकोनॉमिक्स इज प्राइमरली कंसर्न्ड विद द डिटरमिनेशन ऑफ रिलेटिव प्राइसेस ऑफ गुड्स एंड मैक्रो इकोनॉमिक्स इज कंसर्न्ड विद द डिटरमिनेशन ऑफ aggregate output and general price level in the economy. यहाँ पे हम individual prices के products के pricing की बात नहीं करते, वो यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पर बात करते हैं general price level की. Got it? It is concerned with the determination of aggregate output and general price level in the economy एज ए होल. रेस्ट वी विल डू टुमारो बेटे. इसको पढ़ के आना है, पहले मैंने सुनना है, उसके बाद आई विल बी कंटिन्यू. हैव अ नाइस डे.